यहीं पे हमारे पास है क्लासिक 350cc और इसका हमने स्टेयरिंग कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम था, तो जैसे ही हमने इसको ओपन किया, यहीं पे आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ, यहीं पे इतना ज़्यादा प्ले था इसमें। अब यहीं पे पूरा सेट साथ में ही आ गया है, यानी कि ये वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी साथ में ही नीचे आ गया है। अब इसमें अगर हम देखेंगे तो चेसिस में पूरा अंदर की साइड प्ले हो चुका है। अब ऐसी सिचुएशन में हमारे पास रॉयल इनफील्ड का नया जेन्युइन स्टेयरिंग कॉन्सेप्ट है। अब इसमें से हम ये वाला जो नया स्टेयरिंग कॉन्सेप्ट है इसको हम यहीं पे अगर फिटिंग करेंगे तो आसानी से ये फिटिंग हो रहा है। अगर हम इसको ऐसे ही फिटिंग करेंगे तो भी इसमें प्ले ज़्यादा है, यानी कि खड्डे में इसमें साउंड आने वाला है खट खट करके। अंदर से हम देखेंगे तो इसमें पूरा गला जो है वो कट चुका है, खराब हो चुका है। अब ऐसे में इसको ठीक करने के लिए हमें इसी तरह इसको चोट लगा के, थोड़ा थोड़ा चोट लगा के इसको जो है वो सही करना है, यानी कि ये जो पार्ट है वो थोड़ा थोड़ा अंदर जाता जाएगा और इसका जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से बैठ पाएगा। यहीं पे हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब पहले ये फ्री बिल्कुल बैठ रहा था, अभी आप देख सकते हो ये इसको चोट लगा के हमको बिठाना पड़ेगा, यानी कि इसी तरह हम इसका जो गला है वो उसको सही कर सकते हैं और उसको सही फिटिंग कर सकते हैं। तो ये फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अगर आपके साथ भी इसी तरह का प्रॉब्लम है तो आप इसको इसी तरह सोल्व कर सकते हो। ऐसे और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फेसबुक, इंस्टा पे देख रहे तो पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा। थैंक यू।